वही जो कहानी बता रहा था तू पहले, किधर कहाँ रहता इधर क्या? हनुमान, हाँ इधर अल्लाह अकबर। हाँ अल्लाह अकबर बोलता हनुमान जी को, हाँ। तू मार के बता बोले मेरे को, हम्म बहन के लौड़े। हम्म हनुमान जी बोलता तू मार के बता पहले। हाँ चल ठीक बोले अल्लाह अकबर, मैं मारता बोले। हाँ अल्लाह अकबर ने तो मार दिया हनुमान को। हम्म हनुमान जी तो गायब हो गया 6 महीने के लिए। हम्म जो गायब हुए पता ही नहीं, हाँ हनुमान जी का पता ही नहीं। हाँ 6 महीने बाद लौट के हनुमान हाँ जिंदा हो गए। वो तो ताक रहती है उनकी। हम्म अब अल्लाह अकबर को बोलता हनुमान जी, हम्म अब मेरी बारी है बोले। हाँ अल्लाह अकबर बोलता मार बोले, मार के बता बोले। हाँ। हनुमान ने मार दिया उसको। क्या मार दिया? दिया एक मुग्दल, हम्म चोट के अगर सीढ़ी फोड़ डाला ना, वही बकरा दिया। अल्लाह अकबर का अभी तक पता नहीं। हाँ अभी ये नमाज होती कि नहीं? हाँ 5-6 नमाज होती है। हाँ अल्लाह अकबर आ जाओ, अल्लाह अकबर है ना घंटा तो कहाँ से आ जाओ, हाँ है कि नहीं? नमाज तुम्हारे पढ़ते जाओ, नून पढ़ते जाओ, हाँ अत्तर में हाँ। नमाज पढ़ते जाओ, अल्लाह अकबर कहाँ से आ जाएंगे? कोई मतलब की बात नहीं, अल्लाह अकबर है ही नहीं। तो ढूंढ रहे हैं क्या उसको? अरे खूब ढूंढ रहे हैं, नमाज क्या के लिए हो रही है? अल्लाह आ जाओ, क्यों हमको परेशान क्या कर रहे? बोलते? अल्लाह अकबर है, नमाज नहीं होती क्या? आ जाओ, हाँ ढूंढ रहे हैं। इनको घंटा समझता थोड़ी है, जाते हैं उनको। ये जो मोहम्मदन है ना, जो नमाज करता, क्या नाम है उसका, मौलाना, हाँ इसको मालूम है कि काय में अल्लाह गायब हो, मगर ये बांडे लवड़े उनको कुछ भी नहीं मालूम। हमको मालूम है पूरी कहानी।